इस बेल्चिंग या डकारों से हम कैसे निजात पा सकते हैं? इसका बेहतरीन हल ये है कि आप खाना आहिस्ता आहिस्ता खाएं, खाना खाते हुए ज़्यादा बातें ना करें और खाने को बराबर चबाने के बाद निगलें। इसके अलावा जो सॉफ्ट ड्रिंक्स हैं, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स हैं, उनसे अवॉइड करना चाहिए और जितनी भी ये कैंडीज़ हो गई या गम्स होगी, इनसे अवॉइड करें। और अगर जो स्मोकर्स हैं, उनको स्मोकिंग से भी अवॉइड करना चाहिए। और अगर आपने मसनूई दांत लगवाए हुए हैं तो उसका भी आप देख लें कि उसकी फिटिंग सही होनी चाहिए, ताकि जो है ना हवा दाखिल ना हो सके। इसके अलावा वो लोग जिनको मैदे की तेज़ाबियत का मसला है या फिर मैदे के अंदर ज़ख़म है, तो उसको भी उनको प्रॉपर इलाज करवाना चाहिए। अगर आप इन सारी चीज़ों का ख्याल रखते हैं तो आप बेल्चिंग को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं।